नमस्कार। बजरंग संघ दुर्गा पूजा समिति आपका हार्दिक अभिनंदन करती है। इस झांकी को अपनी कला से सजाया और संवारा है शिव कुमार प्रजापति ने। भव्य पंडाल के निर्माता है जय स्टैंड मधु कामा और विद्युत सज्जा सपना लाइट डमारी। तो आइए देखते हैं महिषासुर वध की कथा। महिषासुर का आतंक सारे ब्रह्मांड में तबाही का तांडव मचा रहा है। मैं देवलोक, पाताल लोक और पृथ्वी लोक को अपनी शक्ति से प्राप्त कर लूंगा और सारे ब्रह्मांड का स्वामी बनूंगा। सारे ब्रह्मांड का कौन है वे मूर्ख? तीनों लोगों में आतंक मचा रखा है। मुझे नहीं जानता। त्रिलोकपति महिषासुर को नहीं जानता। तो तू है महिषासुर जो यहाँ मरने आए हैं? मैं मरने आया हूँ। तो तू नहीं जानता कि मुझे कोई नहीं मार सकता। तीनों लोगों में कोई भी देवता मनुष्य मुझे मार नहीं सकता। कोई नहीं मार सकता। मैं अमर हूँ। ऐसी बात है तो ले संभाल मेरा प्रहार। कहा ना मुझे कोई नहीं मार सकता। तो तू पुनः जीवित हो गया। कहा ना मुझे कोई नहीं मार सकता। मरेगा तो तू जरूर, लेकिन एक नारी के हाथ में। नारी नारी मुझे मारेगी। तो बुला, कौन है वो नारी? कौन? माँ प्रकट हो माँ, इस दूसरे संसार की रक्षा करो माँ। नारी मेरा वध करने आई है। दुष्ट महिषासुर, संसार को तेरे आतंक से मुक्त करने के लिए एक नारी ही तेरा काल बनकर आई है। हे देवी, इस महिषासुर का वध कर संसार की रक्षा करो।